हेलो फ्रेंड्स, मैं दीपक कुमार। आज 4th डे है और मैं आपको बता रहा हूँ कि कल मैंने बताया था कैरेक्टर्स के बारे में कि कैरेक्टर्स क्या है। कैरेक्टर्स को समझाया था बहुत अच्छा से, और जैसे हमने कैरेक्टर्स का मीनिंग को समझाया था। कैरेक्टर्स का मीनिंग होता क्या है, मैनेजमेंट आखिर है क्या, इन सही बातों को मैंने बताया। और कैरेक्टर्स में हमने 7 पॉइंट्स को बताया, 7 पॉइंट्स के बारे में बताया। उस 7 पॉइंट्स को उससे क्वेश्चन भी आ सकते हैं और आते भी हैं। आपको समझना और पढ़ना बहुत जरूरी है उस चीज को। उसके बाद में आते हैं ऑब्जेक्टिव का मतलब ही होता है रीजन। ऑब्जेक्टिव का मतलब ही होता है रीजन मतलब कि हम आखिर मैनेज करें क्यों, यानी रीजन फॉर मैनेजिंग और डूइंग मैनेजमेंट। इसका मीनिंग है रीजन फॉर मैनेजिंग और डूइंग मैनेजमेंट, मतलब कारण क्यों पड़ा हमको बिजनेस मैनेज करने का, या मैनेजमेंट मतलब मैनेज करने की क्या आवश्यकता ही क्यों पड़ी, आवश्यकता क्यों पड़ी। तो देखिए, इसके 3 पॉइंट्स आपको बताए हैं। 3 पॉइंट्स में पहला पॉइंट क्या है, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स फॉर बिजनेस को सरवाइव करने के लिए हमको जरूरत क्या क्या है और क्यों जरूरत पड़ी। तो बिजनेस में सबसे पहले होता है सर्वाइवल। देखिए, फॉर बिजनेस के लिए ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स का पहला है सर्वाइवल मतलब कि मेरा बिजनेस जो बिजनेस खोले हैं वो बिजनेस मेरा अच्छी तरह से सरवाइव करे। हाँ, हम कोई भी व्यक्ति अगर बिजनेस ओपन करता है, खुलता है, तो चाहता है कि हम उससे जितना से ज्यादा लाभ अर्न कर सके, लेकिन जितनी लाभ उसमें छुपी रहती है उतना ही लॉस भी उसमें छुपा रहता है। तो चाहता है सर्वाइवल में क्या कि मेरा बिजनेस सरवाइव करे, अगर हमको प्रॉफिट ना हो तो हमको लॉस भी ना हो। वो चाहता है कि सिर्फ मेरा बिजनेस रन करे, अगर प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो मेरा बिजनेस में लॉस भी न लगे। ये सर्वाइवल में आपको बताता है। प्रॉफिट क्या है कि प्रॉफिट है कि बिजनेस अपने आप को मैनेज इसलिए करता है ताकि वो अर्न करे। बिजनेस अपने आप को मैनेज इसलिए करता है ताकि वो बिजनेस में प्रॉफिट करे, वो बिजनेस में प्रॉफिट अर्न करे, कमाए। बिजनेस में अगर प्रॉफिट कमाएगा तो ही वो कुछ आगे कर सकता है। तीसरा पॉइंट आपको है ग्रोथ। अगर कोई व्यक्ति बिजनेस करता है तो वो चाहता है कि मेरा बिजनेस आज इंडिया में सेटल है तो वो मेरा बिजनेस आगे बढ़कर फॉरेन में मेरा एक और ब्रांच बने। वो चाहता है कि मेरा आज के डेट में एक ब्रांच ओपन किए हैं तो कल के डेट में मेरा दूसरा ब्रांच हो, तीसरा ब्रांच हो, चौथा ब्रांच हो। वो अपने बिजनेस को ग्रोथ करना चाहता है। इसलिए बिजनेसमैन का ये सोच होता है कि हम अपने बिजनेस में इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए काम करता है। आपको देखिए सेकेंड पॉइंट क्या है, तो सोशल ऑब्जेक्टिव फॉर सोसाइटी। हम जहां बिजनेस कर रहे हैं, क्योंकि कहीं भी करेंगे तो एज ए सोसाइटी में ही आप करेंगे, सोसाइटी से ही हम प्रॉफिट अर्न करेंगे, सोसाइटी में ही व्यवसाय करेंगे। तो हमें भी, मेरा भी फर्ज बनता है कि हम सोसाइटी को दे क्या रहे हैं, हम सोसाइटी के लिए क्या कर रहे हैं। क्योंकि जिस जगह पे रहकर हम बिजनेस कर रहे हैं वहां से प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं, अपने बिजनेस को डेवलप कर रहे हैं, तो फर्ज बनता है कि अब हम सोसाइटी को भी कुछ न कुछ दे। तो सोसाइटी को जब तक हम देंगे तो सबसे पहला चीज क्या आता है, तो सेफ इन्वायरमेंट। सबसे पहला चीज है कि सेफ इन्वायरमेंट। अगर वहां का वातावरण अगर अच्छा रहेगा, इन्वायरमेंट अच्छा रहेगा तो बिजनेस भी बहुत अच्छा चलेगा। उसके बाद में दूसरा क्या होता है कि वहां चारों तरफ सराउंडिंग डेवलपमेंट, यानी कि वहां जो एरिया है उस एरिया को हमको क्या होगा कि डेवलप करने की आवश्यकता होगी। कि जब हम बिजनेस किए थे जो जहां तक वो डेवलपमेंट था उससे ज्यादा उसको डेवलप किया जाए। तो और दूसरा क्या है कि हम वहाँ सीसीटीवी लगवाएंगे। सीसीटीवी लगवाने से भी एरिया में भी इफेक्ट पड़ेगा कि चलिए सीसीटीवी लगा है, कोई भी आगे दुर्घटना से बचने के लिए यहाँ पे कैमरा लगा हुआ है। तीसरा क्या कि हम उसको ट्री लगवा सकते हैं वहाँ। सोसाइटी को देने के लिए इन सारी बातों पर भी ध्यान देना बहुत जरूरी होता है। इससे आपको पिछले बार क्वेश्चन भी पूछा गया था कि व्हाट आर द सोशल ऑब्जेक्ट्स डूइंग मैनेजमेंट। सोशल ऑब्जेक्ट डूइंग मैनेजमेंट क्या, तो जितना एग्जांपल हमने आपको दिया वो सारे एग्जांपल आप दे सकते हैं सोशल डूइंग ऑब्जेक्ट के रूप में आप बता सकते हैं। तो ये आंसर एक आपको हो सकता है। लास्ट आपका है
पर्सनल ऑब्जेक्टिव मतलब फॉर देम सेल्फ मतलब खुद के लिए। अब क्योंकि बिजनेस हम कर रहे हैं तब खुद के लिए भी सोचना होगा। तो ऑब्जेक्टिव पहला क्या आता है, बिजनेस ओनर, दूसरा लेबर, तीसरा आता है स्टाफ। बिजनेस ओनर बिजनेस क्यों करता है, तो वो प्रॉफिट अर्न करने के लिए बिजनेस करता है। वो चाहता है कि हम बिजनेस किए हैं तो हम लाभ इससे अर्न करें और आगे बिजनेस को डेवलप भी करें। दूसरा क्या है, लेबर को क्या चाहिए, तो लेबर को चाहिए सेफ इन्वायरमेंट, वहां का वातावरण सुरक्षित हो, कोई भी किसी भी तरह का परेशानी ना हो। तीसरा स्टाफ को क्या चाहिए कि टाइम पे हमको सैलरी मिले और मेरा प्रमोशन समय पे होता रहे। तो इन सभी चीजों को आपको ऑब्जेक्टिव्स में पढ़ना है। ऑब्जेक्टिव्स में आपको बताया गया है, आप देख सकते हैं। नोट डाउन करना है तो नोट डाउन भी कर सकते हैं, क्योंकि इससे आपको 6 से 7 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप ध्यान से इसको देख लीजिए और इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं।